दोस्तों आज हम आए हिटाची के 3 डोर बॉटम फ्रिज पे। 3 स्टार इन्वर्टर मॉडल फ्रिज है ये, आप देख सकते हो। ये इसका फ्रीजर है और ये वेजिटेबल बास्केट है और ये रेफ्रिजरेटर। इसमें कंप्लेन है जब ये स्टार्ट होता है तो इसके अंदर से बहुत तेज़ आवाज़ आती है किसी चीज़ की टकराने की, और जैसे ही दरवाज़ा खोला जाता है तो वो आवाज़ बंद हो जाती है। फिलहाल हम फ्रिज को चला करके चेक कर रहे हैं। आप देख सकते हो ना तो पीसीबी के अंदर एरर है कोई, और एकदम एम्पियर परफेक्ट ले रहा है, ना ही कंप्रेसर का साउंड है ना ही फ्रिज के अंदर से। आप देख सकते हो फ्रिज के टॉप को हम कस देंगे, जो पीसीबी कवर है। इसको कसने के बाद में हम कंप्रेसर साइड में चेक करेंगे अच्छे से, कोई साउंड तो नहीं है। तो आप देख सकते हो एकदम साइलेंट चल रहा है, और इसकी ड्रेन लाइन भी चौक नहीं है। आप देख सकते हो ड्रेन बॉक्स में पानी भरा हुआ है। 336 लीटर का ये फ्रिज है। हमने कस्टमर से बोल दिया जैसे ही आवाज़ आए उसी टाइम पे आप कॉल कर दीजिए, हम आकर के चेक कर लेंगे। ऐसा तभी होता है जब फ्रिज ओवर आइस हो, और ये फ्रिज ओवर आइस नहीं था क्योंकि फ्रीजर में भी आइस जमी हुई थी और रेफ्रिजरेटर में भी कूलिंग थी, यानी कूलिंग का कोई भी इशू नहीं था।